और सांझ फाउंडेशन वो तमाम चीज़ें करेगा। उन्होंने कहा कि उनके साथ और भी बहुत सारे सितारे हैं जो जुड़ना चाहते हैं इस काम में और जो उनकी मदद करेंगे। उनका पैगाम बहुत ही ज़बरदस्त है और ये एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का तरीका है कि अगर आपके साथ इतनी बड़ी फॉलोअरशिप मौजूद है तो आप इस वक़्त कौम के हाथ आएँ, कौम के काम आएँ। आप इस वक़्त उन लोगों की मदद करें जो आपको सपोर्ट करते हैं, जो आपसे मोहब्बत करते हैं और दिल जीत ही लिया है। दोसांझ ने दिल ही जीत लिया है सबका। ऑल ओवर पाकिस्तान, ऑल ओवर इंडिया, ऑल ओवर वर्ल्ड बहुत ज़बरदस्त किस्म का मैसेज दिया है और उनके बाद, उनके इस मैसेज के बाद जो उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर